नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ट्रू क्या चैनल पे। और आज का हमारा ट्रू क्या चैनल पे टॉपिक है कि माइक्रोवेव ओवन यूज़ करना सेफ़ है कि नहीं, यानी कि आर माइक्रोवेव ओवन सेफ़ और नॉट। तो सबसे पहले कुछ बैकग्राउंड बातें करते हैं माइक्रोवेव के बारे में। आज के दिन माइक्रोवेव एक बहुत ही कॉमन सी वस्तु हो गई है और खाना गर्म करने में और समय बचाने में ये बहुत ही हेल्पफुल डिवाइस होता है। और आजकल ऑलमोस्ट सभी घरों में माइक्रोवेव पाया जाता है। और कुछ दिनों से ऑफ लेट र्यूमर्स उड़ रहे हैं कि माइक्रोवेव कुकिंग जो है वो सेफ़ नहीं है, उसे अवॉइड करना चाहिए और इससे कैंसर और अदर डिजीज़ेज़ होती हैं। तो आइए आज के टॉपिक पे थोड़ी जांच पड़ताल स्टार्ट करते हैं और पता लगाते हैं कि आखिर सच्चाई क्या है। मैं आपको बता दूं कि माइक्रोवेव जो है बिल्कुल सेफ़ है, इट्स एब्सोल्युटली सेफ़। बस आपको ध्यान इसका रखना है कि इसको करेक्ट तरीके से यूज़ करना है, यानी कि जो मैन्युफैक्चरर्स का इंस्ट्रक्शन है इसको यूज़ करने का, उसी तरीके से इसे यूज़ करना है। अब आप पूछेंगे कि मैं इस निष्कर्ष पे कैसे पहुंचा हूं, तो मैं आपसे सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन भी शेयर करूंगा। पहला जो कि विश्वसनीय सोर्स है वो है WHO, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यूएन के तहत एक NGO है जिसका कोई भी प्राइवेट मोटिव नहीं रहता है। तो उसकी साइट पे ये साफ साफ लिखा है कि अगर मैन्युफैक्चरर्स के इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हैं तो माइक्रोवेव बिल्कुल सेफ़ है। अब आते हैं दूसरे सोर्स पे जो कि है FDA यानी कि US फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन। FDA वन ऑफ द स्ट्रिक्टेस्ट क्राइटेरिया फॉलो करता है कोई भी चीज़ को अप्रूव करने के लिए US में, और उसने भी ये क्लियर कट बताया है कि माइक्रोवेव बिल्कुल सेफ़ है। अब आते हैं हम अपने तीसरे सोर्स पे जो कि है हार्वर्ड मेडिकल स्कूल। हार्वर्ड, जैसा कि आप जानते होंगे, बहुत ही प्रसिद्ध और जानी मानी यूनिवर्सिटी है। और उसकी साइट पे भी उन्होंने साफ साफ लिखा है कि माइक्रोवेव इज़ नॉट बैड फॉर यू अगर आप सही तरीके से यूज़ करते हैं। तो यानी कि आज का हमारा कंक्लूज़न रहा कि माइक्रोवेव जो है एब्सोल्युटली सेफ़ है। बस हमें ये ध्यान रखना है कि उसे सही तरीके से यूज़ करें, और दूसरा कि उस पे प्लास्टिक के चीज़ें या फिर नॉन माइक्रोवेव चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, और तीसरा कि अगर वो थोड़ा भी फॉल्टी है तो उसका प्रयोग जल्द से जल्द बंद कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आया होगा और काफ़ी सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी।